आपका बाइक या फिर स्कूटर का अगर चेन से बहुत ज़्यादा नॉइस आ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि आपका नॉइस को आप रिमूव कैसे कर सकते हो, जो चेन का नॉइस है। तो चेन का नॉइस को रिमूव करने के लिए सिर्फ आपको मैकेनिक के पास जाना है और उसको ये बोलना है कि सामने वाला जो चेन का सॉकेट है उसको निकालने का है, निकाल के उसको पूरा वॉश करना है, पानी से अच्छे से वॉश करके उसको क्लीन करना है पहले। उसके बाद जो भी धूल मिट्टी वगैरह कचरा वगैरह वहाँ पे होगा सब कुछ सफाई करने के बाद अच्छे से उस जगह को ल्यूब्रिकेट करना है एंड उसके बाद उस जगह को फिर से ढक देने की है। जो आपका कवर आता है ना वहाँ पे, वो कवर से फिर से ढक देने की, और पीछे वाला जो आपका चक्के के साथ होता है उसको भी आपको थोड़ा सा ल्यूब्रिकेट वगैरह कर देने की है, तो ही आपका जो चेन का नॉइस है वो रिमूव हो जाएगा। बस ये आप घर पे भी कर सकते हो। घर पे करने के लिए आपको सामान वगैरह चाहिए। अगर सामान है तो बहुत बढ़िया है, लेकिन आप कोई मैकेनिक के पास जाके अच्छे से भी करा सकते हो। थोड़ा सा कुछ पैसा लेगा वो बस।